कईयां दे तां दिलां विच रहिना आ, कईयां दे तां समझों भी बाहर नी। आओ यंगां विच ए ते आउंदी मिठीए ते लाए जड़ा चो आउंदा तेरा यार नी। यंगां विच ए ते तो गाइस आज है हमारी मसल बिल्डिंग की फर्स्ट ऑर्स मील। इसमें हम ऑर्स यूज करेंगे, सोया चंक ऐड करेंगे और चने ऐड करेंगे। गाइस इन तीन चीजों को ऐड करके हम मसल बिल्डिंग की पहली मील्स बनाएंगे। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में अपने बताया था, ऑर्स की वीडियो जब मैंने अपलोड की थी तो आपको स्टेप बाय स्टेप मैं तीनों कंडीशंस में आपको ये मील्स बना के रखाऊंगा, मसल बिल्डिंग की, वेट लॉस की और वेट गेन की। तो आज का हमारा फर्स्ट जो वीडियो है वो मसल बिल्डिंग के लिए है, जिसमें हम लोग ऑर्स यूज करेंगे, चने ऐड करेंगे और थोड़े सा सोया चंक ऐड करेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ ऑर्स क्विकर का ऑर्स। अगर आपके पास कोई भी रेगुलर ऑर्स है वो भी आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ऑर्स क्विकर का यूज कर रहा हूँ मसाला ऑर्स। इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें ऐड की गई, जैसे अनियन, टमाटर। अगर आपके पास घर में वो चीजें सब अवेलेबल है तो आपको इसकी जरूरत नहीं है, आप रेगुलर ऑर्स भी यूज कर सकते हैं। आपको अनियन, टमाटर वगैरह ऐड करने हैं इसके अंदर, जैसे हम लोग घर में अपनी सब्जियों में तड़का वगैरह लगाते हैं वैसा ही। ये ऑलरेडी अगर आपको मिलता है पैकेट तो ये क्विकर का ऑर्स, मसाला ऑर्स का वो यूज कर सकते हैं। अदर भी कोई ब्रांड रहेगा मसाला ऑर्स का वो भी ऐड कर सकते हैं। तो गाइज मैं यहाँ पे ऑर्स यूज कर रहा हूँ, मसाला ऑर्स। ये ऑलमोस्ट 100 ग्राम की सर्विंग का है। तो गाइस बाकी इसके साथ मैं ऐड करूंगा सोया चंक, जिसको हम न्यूट्री बोल देते हैं, और साथ में हम यूज करने वाले हैं 50 ग्राम तक चने। दोनों को 50-50 ग्राम तक ऐड करना है। आप चाहे तो आप 25 ग्राम या 20 ग्राम तक भी ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। मैं यहाँ पे 50-50 ग्राम तक दोनों चीजें ऐड कर रहा हूँ और साथ में और ऐड करूंगा। तो गाइस इन तीन चीजों को ऐड करके हम अपनी आज की मील्स बनाने वाले हैं। तो गाइस फटाफट अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस दिखाता हूँ मैं आपको एंड इस सभी मील्स का टोटल न्यूट्रिशन। तो इस पैकेट की मैं न्यूट्रिशन की बात करूं तो गाइस ये 100 ग्राम की सर्विंग है। इसके अंदर जो एनर्जी है 382 तक है। प्रोटीन इसके अंदर 13 ग्राम तक है, तो 13 ग्राम तक प्रोटीन आपको 100 ग्राम की सर्विंग के अंदर इसके इस मील मतलब ऑर्स में मिल रहा है। तो 13 ग्राम प्रोटीन तो आपको मिल रहा है। बाकी का प्रोटीन हम बढ़ाने के लिए चने और न्यूट्री को ऐड करेंगे। तो गाइस स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ आपको इसके मील को कैसे बनाना है। बहुत ही ईजी है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो फटाफट। तो वह सबसे पहले आप इन दोनों चीज़ों को बॉईल कर लेना है अपने प्रेशर कुकर में। तो मैंने बॉईल करके पहले से रख लिया है। तो सबसे पहले आपने एक गिलास वाटर गर्म कर लेना है इस तरह से। तो अब हम इसके अंदर ओट्स ऐड करेंगे। तो देखिए गाइस ओट्स के अंदर सब चीज़ें ऐड हुई है ऑलरेडी पहले से ही। कुछ वेजिटेबल्स भी ऐड किए गए, जैसे कॉर्न्स ऐड किए गए। इसके अंदर और भी वेजिटेबल्स है, अनियन है इसके अंदर। बहुत ही ईजी है, सिर्फ आपको 4 से 5 मिनट के अंदर आप बना लेंगे इसको। सिर्फ आपने 1 से 2 मिनट तक की इसको कुक करना है, बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। तो भाई जैसे कि 1 से 2 मिनट में बन गई है। अब इसके अंदर हम लोग चने ऐड करेंगे। 50 ग्राम तक चने मैंने ऐड किए हैं और सोया चंक लास्ट में ऐड करेंगे हम। तो भाई ये सोया चंक थोड़ा ज़्यादा मेल्ट हो गया मेरे से। तो इन सब चीज़ों को इसी तरह से आपने मिक्स कर देना है। फाइनली 4 से 5 मिनट में हमारी मील्स रेडी है। ये मील्स है ऑट्स की मील्स है गाइस, बहुत ही इजी है। मसल बिल्डिंग के लिए ये काफी अच्छी है, प्योर वेजिटेरियन है। जैसे कि मैंने इसके अंदर ऑट्स ऐड किया है, इसके अंदर चने ऐड किए और थोड़े सा सोया चंक ऐड किया है। तो गाइस 50-50 ग्राम तक मैंने सोया चंक और चने ऐड किए गए इसका न्यूट्रिशन बढ़ाने के लिए। तो गाइस आप बैचलर है तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ही बेस्ट होने वाला है, क्योंकि आप अगर फैमिली से दूर रह रहे हैं अपने जॉब की वजह से, तो आप ये इजी मील को आप बना सकते हैं। अपना जो प्रोटीन है वो कंप्लीट कर सकते हैं इस मील से। तो बहुत ही इजी है गाइस। सबसे पहले इसका टेस्ट चेक करता हूं मैं। तो गाइस बहुत ही बढ़िया टेस्ट है, इजी है। तो गाइस अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात कर देता हूं इसकी न्यूट्रिशन के बारे में। तो गाइस इसकी जो कैलोरी है वो 740 तक है।
714 तक आपको कैलोरी मिलती है। कार्बोहाइड्रेट से इसके अंदर है 109 ग्राम तक। प्रोटीन है इसके अंदर 50 ग्राम तक। गाइस 50 ग्राम तक प्रोटीन आपको इस मील से मिल रहा है। आपने एक चीज का ध्यान करना है कि आपने इसको 2 टाइम में डिवाइड कर लेना है। आप चाहे तो एक टाइम पे भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आप इसको 2 टाइम की सर्विंग में डिवाइड कर सकते हैं। वर्कआउट से पहले भी ले सकते हैं, वर्कआउट के बाद भी ले सकते हैं। तो एक टाइम में आपको 25 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाएगा। यहाँ पे ये 50 ग्राम का जो मतलब 50 ग्राम तक प्रोटीन अवेलेबल है इस टाइम इस मील्स में, जो मैंने आपको दिखाया है, जैसे मैंने आपको बना के पूरा प्रोसेस दिखाया है कंप्लीटली। तो गाइस 50 ग्राम तक प्रोटीन है और इसके अंदर फाइबर है 15.2 ग्राम तक। तो 15 ग्राम तक आपको इसके अंदर फाइबर भी मिल रहे हैं। तो गाइस परफेक्ट मील है आपके मसल बिल्डिंग के लिए। आप प्योर वेजिटेरियन है तो गाइस ये मील्स आपके लिए बहुत ही बेस्ट होने वाली है। इजी है, आपने देखा है 4 से 5 मिनट में मैंने इसको बनाया है। और गाइस होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। और गाइस मैंने जैसे आपको बताया कि स्टेप बाय स्टेप मैं और के तीनों मील्स आपको मतलब अपलोड करने वाला हूँ, वेट मसल बिल्डिंग के लिए, वेट लॉस और वेट गेन के लिए। तो ये हमारी फर्स्ट मील है मसल बिल्डिंग के लिए। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। तो गाइस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और मैं फटाफट इसको खत्म करता हूँ गाइस, ऑलरेडी मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी हुई है। तो गाइस इसी तरह अपना प्यार देते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।